जय जगन्नाथ पिले माने जेमति हमर रिवीजन सीरीज चलछि पिले वन शॉट वीडियो सब चैप्टर नै के आछि आज तो मन पई नै कि पढासली डुअल नेचर पिले पिले जो लास्ट पार्ट हमर मॉडर्न फिजिक्स रहला यारो एटम नै कि पढा आछि न्यूक्लियर नै कि पढा आछि आज डुअल नेचर पढा आछला या पर वीडियो तम मन पई पिले सेमीकंडक्टर नै कि पढा आछबी एई चारिटा पिले इजी चैप्टर आ बहुत भलो मार्क फेचिंग पिले 6टा एमसीक्यू क्वेश्चन एई चैप्टर रु आसुछि भल भाव प्रैक्टिस करेंगे जदि फुल मार्क इतने आम रखिपर 22 मार्क क्वेश्चन आसुचे 22 रु 22 ही आम स्कोर कर देखिए चैप्टर सब कौन अच्छी फास्ट पिला रहा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पिले तुम ना रु जानी पारतो फोटो इलेक्ट्रिक तमें जो लाइट यूज करुचे लाइट रु आसी फोटो इलेक्ट्रिक जानिच करेन्ट पाई लाइट यूज करके जब आम करेन्ट डेभलप करबा ताको आम कहूचे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट तो ताको आम कहूचे डेफिनेशन हिसाब से एमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द मेटल सरफेस रे जो फ्री इलेक्ट्रॉन अछि ताको हम एमिट करबा बाहर करबा केमिति व्हेन लाइट ऑफ सुइटेबल वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी फॉल्स ऑन इट लाइट जतेले पडिबो हमें जानि छे E इक्वल टू हला h न्यू न्यू वाला कोन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू तमे लिखि परिबो h c बाय लैम्बडा ताले लाइट रो एनर्जी जदी सफिशिएंट हला कोन ना इलेक्ट्रॉन गुडा न्यूक्लियस से तो बाउंड हेकितबे बाहरु जदी सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी मिलिला बॉन्ड ब्रेक हेजिबो फ्री हेजिबे वंस से माने फ्री हे गले दे आर फ्री टू मूव इजिली से मूव करिवे ताले एई फेनोमेनन टाको हम कहूचे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट द फेनोमेनन और द प्रोसेस इन व्हिच लाइट इज यूज्ड टू रिलीज इलेक्ट्रॉन फ्रॉम द मेटल सरफेस पिले मिनिमम जति की फ्रीक्वेंसी दरकार हुए ता कहूचे थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी न्यू नॉट लिखा हुए आ जदि मिनिमम फ्रीक्वेंसी अछि मिनिमम एनर्जी भी रहइबो जदि गोटे बॉन्ड ब्रेक करिया पे हमको एनर्जी दरकार अछि फॉर एग्जांपल गोटे बॉन्ड हैला 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट रो एनर्जी ताले बाहरु भी मते 10 तो दरकार ना मिनिमम 10 हेले इक्विलिब्रियम आछो 10 रो अधिक हेले इजीली भांगी जीवो बॉन्डटा ताले मिनिमम जति के एनर्जी दरकार होची ताको हम कहजे वर्क फंक्शन पिले वर्क फंक्शन सिंबल फाइ नॉट लेखा हुए किसी जगह रे डब्ल्यू नॉट भी लेखा हुए किसी प्रॉब्लम नाही सेम जिंचो आ यार रिलेशन पिले तमे देखिलो वर्क फंक्शन इक्वल टू h न्यू नॉट कारण एनर्जी हला h * न्यू फ्रीक्वेंसी सहित हमर न्यू नॉट हला मिनिमम फ्रीक्वेंसी जेटा हम थ्रेशोल्ड कहूचे मिनिमम एनर्जी हो h * न्यू नॉट देन पड़ासला स्टॉपिंग पोटेंशियल जो इलेक्ट्रॉन गुडा मूव करके आसुची इलेक्ट्रॉन को मूव करके जो आसुची ताकू जदी स्टॉप करिया पई दरकार इलेक्ट्रॉन तमे जानिचो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल ताले गोटे नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल की स्टॉप करिया पई मते तो रिपल्सन करिया को पड़िबो ताले मते आ गोटे नेगेटिव टे रगेबा को पड़िबो जदी नेगेटिव नेगेटिव हेला ताले रिपल्सन हबो एठी मु नेगेटिव दे देछि इलेक्ट्रॉन एभला आसुची ताले नेगेटिव कोन हबो रिपल्सन ये एभला रहिजिबो जदी मो एठी पॉजिटिव दे देबी तो आहुरी जल्दी क्विकली अट्रैक्ट की पळे आसीबो ताले स्टॉपिंग पोटेंशियल होची कि द मिनिमम नेगेटिव पोटेंशियल रिक्वायर्ड टू स्टॉप द फोटो इलेक्ट्रॉन आ एटा सब बेले मन रखिबो स्टॉपिंग पोटेंशियल ता नेगेटिव ही हेतिबो कारण हमें इलेक्ट्रॉन को स्टॉप करूचे आ इलेक्ट्रॉन हला नेगेटिवली चार्ज ताको हमें नेगेटिव दरकार सैचुरेशन करंट कोन मैक्सिमम केते करंट पाइबा हमें कि गोटे जगह रे 10 टा इलेक्ट्रॉन अछि बुझला 10 टा अछि ताले हमें करंट रो फार्मूला कोन जानचे I इक्वल टू हमें जानचे Q/T Q जगह रे N E/T तो N गोटे इलेक्ट्रॉन गले N इक्वल टू 1 हबो तापर 2 हे जिवो 3 हे जिवो एबडा जाय जाय को जाय जिवो 10 जिवो 10 टा इलेक्ट्रॉन जदी पळेला आउ इलेक्ट्रॉन अछि केम पाखरे आउ तो नाही सेठी हम तापर जेते भी एनर्जी दबा आउ किछि इलेक्ट्रॉन रिलीज हबो केबे हबनी ताले एटा हला मैक्सिमम वैल्यू ताले मैक्सिमम हे गला हमर 10 टा इलेक्ट्रॉन पई जेते की करे सिमिलरली जोठी जेतेटा इलेक्ट्रॉन जो सेटा मैक्सिमम वैल्यू से मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट को हम कहूचे सैचुरेशन करंट ईच टर्म को भलो भाबरे बुझे देली भलो रे आउतरे सुनो क्लियर हे जिवो एतिकी जदी क्लियर हला तमे जानो ई चैप्टर पूरा तमरो क्लियर हे जिवो बिले सब वीडियो ऑलरेडी तम मन पई नै कि आसीची जेमति कहली 6 टा एमसीक्यू या भीतर आछी 6 टा एमसीक्यू हमें 100% करबा डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे एमसीक्यू वीडियो 100 इंपोर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन वीडियो रो लिंक अछि ताकू देखो एमसीक्यू रे 20 आउट ऑफ 20 तमे रखिबो न्यूमेरिकल वीडियो भी अछि 2 मार्क 3 मार्क लॉन्ग क्वेश्चन विथ आंसर सब बिले अछि ताकू देखिबो ए रिवीजन वीडियो तुमको जेमिति सब चैप्टर 30 मिनिट भीतर कहछि सारिबे याकू भी सेबला सारि देबी याकू टिके देखि देले तुम ओवरऑल आईडिया हे गला देन तुम पळेबो 2 मार्क क्वेश्चन 3 मार्क क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन सब पिले वीडियो ऑलरेडी अछि डिस्क्रिप्शन बॉक्स देखो सेठी तमे सब जिंस पाई जिवो आ तार पीडीएफ भी तुमको देछि पिले व्हाट्सएप चैनल लिंक भी अछि जॉइन करो पीडीएफ सेठी तुमको मिलि जिवो एमसीक्यू क्वेश्चन पिले पीडीएफ नाही वीडियो देखि लेखि के प्रैक्टिस करो बुझला जिवाबे नेक्स्ट को एबासी गला एक्सपेरिमेंटल सेटअप रे कोन ना हमें एडी गोटे प्लेट ने गले पी प्लेट देखो रखा हिची एपटे सी टाको आनी कि हमें पॉजिटिव साइड रे कनेक्ट करले एडी देखो सी देन याकू हमें पी टाकरे
कौन करछि एठी गोटे सोर्स नेचे एस एठू लाइट आसी के पडुछि लाइट जेतले सफिशिएंट जो इलेक्ट्रॉन गुडा सब पड़ जिवे पॉजिटिव प्लेट आड़ को अट्रैक्ट हेकि जिवे ताले एठी हमें तीनटा ग्राफ प्लॉट करबा गोटेला इंटेंसिटी इंटेंसिटी रो ग्राफ प्लॉट करबा कारण ना फोटो इलेक्ट्रिक करंट रो पहिले जेतले फोटो इलेक्ट्रिक करंट हमें ड्रॉ करूचे मु एठी कोन कर देली फोटो इलेक्ट्रिक करंट ने गली एठी गली फोटो इलेक्ट्रिक करंट बुझला एक्स एक्सिस वाई एक्सिस दीटा मु कर देली एठी कर देली इंटेंसिटी आगे में बुझबा इंटेंसिटी रो मीनिंग ता कोन इंटेंसिटी रो मीनिंग होची पिले इंटेंसिटी होची कोन ना इंटेंसिटी होची केते एनर्जी अछि पर यूनिट टाइम पर यूनिट एरिया तमाने एनर्जी पर यूनिट टाइम पर यूनिट एरिया आमे जेते बेले भी इलेक्ट्रॉन रिलीज करबा एबे तुमको कहितली करंट रो फार्मूला एठी इंटेंसिटी लिखि दोची एटाला करंट ला q बाय t q जगह कोन कहली ना n बाय t देखो जदी गोटे इलेक्ट्रॉन रिलीज होबा पई गोटे रिलीज होबा पई मते 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी दरकार ताले मो पाखरे जदी 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट अछि 10 टा इलेक्ट्रॉन रिलीज करि पारबी जदी 20 अछि 20 टा इलेक्ट्रॉन रिलीज करबी जदी 50 अछि 50 टा इलेक्ट्रॉन रिलीज करबी ताले मो पाखरे जेते अधिका एनर्जी सेते अधिका नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन मु रिलीज करि पारबी ना नाही पारिबो आ जेतले नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़िबो n देखिलो करंट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन नुए जदी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 10 टा इलेक्ट्रॉन पय जा 50 टा में ऑब्वियसली बढ़िबो ताले इंटेंसिटी बढ़िले केतेटा इलेक्ट्रॉन रिलीज होची नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जहा रिलीज होची से भी बढ़ी जाउची नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़िले करंट बढ़ुची ताले हम कहि परिबा इंटेंसिटी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल फोटो इलेक्ट्रिक करंट ताले हमें एटा कोन हबो ना इंटेंसिटी is proportional to current मन रखिबो so the graph between photoelectric current and intensity of light radiation जो लाइट आसुची is directly proportional so it is a straight line passing through origin बुझियला एबे जिबा आउ दिटा ग्राफ अछि गोटे हमें ग्राफ करिया पिले दीटा इंटेंसिटी लाइट नै जाउचे एठी प्लेट पोटेंशियल with photoelectric current पोटेंशियल और photoelectric current रो मीनिंग कोन एठी हम बुझे दोची दीटा ग्राफ एटा पले एक्सपेरिमेंटल ग्राफ ता एबे गोटे गोटे तुमको बुझे देबी पूरा 100% तमरो क्लियर करके छाडीबी तुमको आज एबे देखो एठी कोन हबो सब बुझेबी डिटेल्स रे बीट बाय बीट मात्र 30 मिनिट भीतर वीडियो सरीबा और 30 मिनिट रे तुम वीडियो जदी देखि सारिया भीतर चैप्टर क्लियर हे जिवो तापर तुम डायरेक्ट क्वेश्चन प्रैक्टिस को जिवो आ हम जो टारगेट अछि फिजिक्स रे सबटु बेस्ट करबा बेस्ट करके हम आसीबा एठी हला हमरो पोटेंशियल एठी हला करंट एठी मु करंट नै जाइछु y एक्सिस रे एठी हला पोटेंशियल बुझो एबे ठीक रे हम एठी दीटा इंटेंसिटी कहछि एठी हला i1 एठी हला i2 ऑब्वियसली एबे कहले इंटेंसिटी हला डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ताले इंटेंसिटी 1 इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इंटेंसिटी 2 एठी जहा लिखिछि एटा बिले करंट एटा हला करंट एटा हला इंटेंसिटी जारो इंटेंसिटी अधिका तारो फोटो इलेक्ट्रिक करंट अधिका तार हम जानिले i1 i2 भितर जदी i1 बडो ताले ता ग्राफ ता ऊपर थिबो आ मैक्सिमम को जाय जिवो जेमति कहली मो पाखरे जदी 10 टा इलेक्ट्रॉन अछि ताले मैक्सिमम तो 10 टा ही मु नै परिबी तुम पाखरे 15 टा इलेक्ट्रॉन अछि ताले मैक्सिमम तुम 15 टा इलेक्ट्रॉन नै परिबो ताले ता पई जो करंट आसीबो दैट विल बी मैक्सिमम से 15 टा पई जेति एटा मैक्सिमम मो पाखरे 10 टा इलेक्ट्रॉन ता पई मैक्सिमम जेति आसीबो एटा हम कहबे जे सैचुरेशन करंट कोचे ताले एबे एठी देखो कोन होची ना मैं जो पोटेंशियल कथा कहले एठी तुम बुझे दोची पोटेंशियल कोबा चेंज होची देखो ए जो सी पोटेंशियल हम एठी देछि सी जो पोटेंशियल अछि मु जदी यार वैल्यू बढ़ाई देबी बुझला इंटेंसिटी कांस्टेंट देखो इंटेंसिटी फिक्स तामाने मो पाखे तीनटा इलेक्ट्रॉन अछि जदी तीनटा ही फिक्स ताडो अधिका होबनी केबे मु सी रो पोटेंशियल बढ़ेली पॉजिटिव जति थिला बढ़ेली पले जते पॉजिटिव बढ़ेबी इलेक्ट्रॉन हला नेगेटिवली चार्ज मु एठी पॉजिटिव पॉजिटिव और नेगेटिव भीतर कोन हुए अट्रैक्टिव फोर्स हुए ना रिपल्सिव फोर्स हुए ऑब्वियसली अट्रैक्टिव फोर्स मु जदी पॉजिटिव बढ़ाई बढ़ी चलीबी ताले फोर्स ता कोन हो बॉडी बॉडी चलीबो ना नाही ऑब्वियसली बॉडी बॉडी चलीबो जदी फोर्स ता बढ़िला जेतिकी टाइम माने नउतले सेठी जाई पहुंचीबा पई जेति टाइम नउतले ताडू कम टाइम रे पहुंचबे तमे इमेजिन करो गोटे ऑब्जेक्ट सेठी रखा हिची तमे ताको टाणी टाणी नेकी आसुचो बुझला एबे कोन कलो तमे तम सांग को भी डाकी देलो सांग को डाकी देलो दी तीन जण सांग पळेसले समस्त टाणी की नेकी गलो ताले तमे ताको बहुत इजीली कम टाइम रे नै पारिबो ना नाही एठी भी बिले से हुए जेतेले पॉजिटिव टा मु बडे बडे चलीबी ये कोन हुए फोर्स टा बढ़ी जाए तमे जेंति जणे थिलो एबे तीन जण हे गलो फोर्स अधिका ताले इजीली टाणी की नेकी पळलो एठी भी से हुए कि जेतेटा इलेक्ट्रॉन आसीबा कथा से तो कांस्टेंट
কিন্তু আমি যেতে পজিটিভটা বড়াই দেলে ইয়ে কোন করে আট্রাক্ট করে জোরে, যদি আট্রাক্ট করিব টাইমটা কমিଯିବ। আর আমি দেখিল এটি কোন আমি কইছে করেন্ট, কোন করেন্ট আর টাইম ইনভার্সলি নুহে, করেন্ট হলা ইনভার্সলি প্রপোর্শনাল টু টাইম 1/t। তাহলে টাইম যদি কমিଯିବ করেন্ট কোন হবে বড়িব। তো সেইপাই আমি পোটেনশিয়াল বড়িলে ফোর্সটা বড়িব, ফোর্স বড়িলে ইলেক্ট্রন গুড়া জলদি জলদি আট্রাক্ট হইকি ଯିବେ, জলদি আট্রাক্ট হইছে মানে কম টাইম রে যাই আর পরে পৌঁছিଯିବେ। যদি কম টাইম রে পৌঁছি গলে তাহলে করেন্টটা পিলে বড়িଯିବ, করেন্ট বহুত অধিক আইଯିବ। তাহলে আমি যে গ্রাফ করিছে দেখো সেয়া হি আমার গ্রাফ হইছি পিলে। দেখো যেতেবেলে আমি এটি ইনক্রিজ করছে পোটেনশিয়াল বড়াই বড়াই চালছে, ফটো ইলেক্ট্রিক কারেন্ট বড়ি বড়ি যাଉଛି কোউ যায় না ম্যাক্সিমম কি আম পাখରେ 3টা थिला कि 10টা ইলেক্ট্রন थिला সেতিকি ହେଲା তাকু আমি কହୁଛେ স্যাচুরেশন। আর এটি মনে রাখো দেখো জিরো যেতেলে আমি পোটেনশিয়াল দেইনে, পোটেনশিয়াল ন দবা টাইম রে भी করেন্ট ଅଛି, তার যে ইলেক্ট্রন গুড়া রিলিজ হଉଛି সেমানଙ୍କର কিଛିটা এনার্জি নিজର ଅଛି। ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଦେଖ ଦିଟା ଦେଖ ଗ୍ରାଫ ଆସି ଏଇଠି ଗୋଟିଏ পয়েন্ট রে মিশি যাইছি, এইটা হলা পিলে স্টপিং পোটেনশিয়াল, স্টপিং পোটেনশিয়াল। তার মানে এতিকি এটা নেগেটিভ দেখো এটি যদি অরিজিন আছে অরিজিন এপটু গলে নেগেটিভ, টিকে আগে তুমি কইতলি স্টপিং পোটেনশিয়াল নেগেটিভ হওয়া দরকার। তাহলে স্টপিং পোটেনশিয়াল পিলে কেবে भी ডিপেন্ড করুনি ইন্টেন্সিটি উপরে। স্টপিং পোটেনশিয়াল এমসিকিউ কোশ্চেন দেইছি 6টা এমসিকিউ কোশ্চেন আসিব, 6টাରୁ 6টা করিক আসিব। এবে ডিসকশন করিবা কোন টাইপ র কোশ্চেন भी আসি পারিব, সবু গুড়া পিলে মু এমসিকিউ রে উইথ আনসার দেইছি, 2 মার্ক কোশ্চেন উইথ আনসার, 3 মার্ক কোশ্চেন উইথ আনসার সবু পিলে তোমানকু দেইছি। তাকু এবে যাই প্র্যাকটিস কর, অলরেडी তুমি প্র্যাকটিস করি সেট হেকি থাও, প্রিপেয়ার হেকি পুরা থাও। বোর্ড এক্সাম আমার আসলে ইংলিশ এক্সাম সরিব, রিভিজন করিব, ডাইরেক্ট যাকে এক্সাম রে তুমি লিখিকি আসবা আনসার। তাহলে আমার এটি কোন হউচি না যেতেবেলে আমি পোটেনশিয়াল বঢ়েবা ইলেক্ট্রন গুড়া আট্রাক্ট হেকি যাଉଛି যাইকি গোটে ম্যাক্সিমাম কারেন্ট আমি পাউছে। তাহলে এটি দেখো স্টপিং পোটেনশিয়াল হয়ে গলা নেগেটিভ পোটেনশিয়াল। তাহলে মনে রাখিব স্টপিং পোটেনশিয়াল ইজ ইন্ডিপেন্ডেন্ট অফ ইন্টেন্সিটি। ক্লিয়ার? এবে ଯିବା লাস্ট গ্রাফ কু যেটা হলা ফ্রিকোয়েন্সি। ফ্রিকোয়েন্সি সহিত পিলে ফ্রিকোয়েন্সি সহিত এটা গ্রাফ যদি করিবা তিনটা ডিফরেন্ট ফ্রিকোয়েন্সি কিন্তু ইন্টেন্সিটি সেম। এইটি দেখো ইন্টেন্সিটি অলগা অলগা করুଥିଲେ, এটি ফ্রিকোয়েন্সি তিনটা ডিফরেন্ট করে দউছি। 3 ডিফরেন্ট ফ্রিকোয়েন্সি র মিনিং হচ্ছে পিলে মু এটি ইন্টেন্সিটি সেম কলি তাহলে স্যাচুরেশন করেন্ট সমস্তଙ୍କର সেম কি ইন্টেন্সিটি সেম র মিনিং হচ্ছে কোন যদি ফার্স্ট র 10টা ইলেক্ট্রন থিলা সেকেন্ড রে भी 10টা আসিব, থার্ড রে भी 10টা আসিব, তাহলে টোটাল কারেন্টটা ম্যাক্সিমামটা সমস্তଙ୍କର কনস্ট্যান্ট। তো এইটি মনে রাখিব গোটে বঢ়িয়া ট্রিকଟେ কইদেবি, তুমি গ্রাফিকাল কোশ্চেন দেখিব, গ্রাফিকাল রে বঢ়িয়া বঢ়িয়া কোশ্চেন এই চ্যাপ্টর ରୁ ସବୁ করাইছি, তার লিংক भी ডেসক্রিপশন ଅଛି। তিনটা গ্রাফিকাল কোশ্চেন আসিব, সে গ্রাফিকাল রে মাত্র 20 ରୁ 25টা গ্রাফিকাল কোশ্চেন করেছি, 100% তা ভিতରୁ তিনটা আসিব। ଆଉ 2 মার্ক वाला ইচ কোশ্চেন 6 মার্ক 100% তোমার সিওর হই ଯିବ। এবে দেখো ট্রিক কইদেবি সে কোশ্চেন যাই করিব ক্লিয়ার, গোটে থরে সব ক্লিয়ার। তাহলে স্যাচুরেশন কারেন্ট এটি ম্যাক্সিমাম সমস্তଙ୍କର সেম, ফ্রিকোয়েন্সি নিউ 1 নিউ 2 নিউ 3, তাহলে নিউ 3 টা সবটু বড় হবে নিউ 1 2, তাহলে এইটা হইજો নিউ 1 নিউ 2 নিউ 3। পিলে ফ্রিকোয়েন্সি যেতে অধিকা হবে এনার্জি সেতে অধিকা, তো তাহলে স্টপ করিয়া পাই তো সেতে অধিকা না। আমি এবে কোন পড়িলে E ইকুয়াল টু হলা h নিউ, বুঝিলা? যেମିତି তমুকু দিয়া হইছি ঘরে ঘরে গোটে 100 টাকা দেলে, তমু কইলে যে আর গোটে জিনিসটি কিনিকি আসিব, জিনিসটা যেটা কিনিকি আসলে সেটা 90 টাকা, 90 টাকা হলে তমু কইলা যেতিকি বଳି পড়িব তমে খরচ করিব, তাহলে তম পাখরে 10 টাকা বଳିলা। কিন্তু ঘরে যদি তমକୁ 200 টাকা দেইথান্তে তমর তো 110 টাকা বଳିলা, তমর খরচ করিয়া পাই অধিকা পয়সা বଳି পড়িলা। এইঠি भी সেই ভলা পিলে কি যেতিকি মিনিমম এনার্জি দরকার হচ্ছে ইলেক্ট্রনটা রিলিজ করিয়া পাই, ইলেক্ট্রনটা রিলিজ করিয়া পাই মিনিমম এনার্জি কে আমি কইতে ওয়ার্ক ফাংশন। তাহলে ওয়ার্ক ফাংশন তো কনস্ট্যান্ট, মতে যে জিনিসটা কিনিবার আছে সেটা 90 টাকা ফিক্স কি মতে এবে এনার্জি যেতে দেখো এইটি কোন কইলি না এনার্জি হেলা ডাইরেক্টলি প্রপোর্শনাল টু ফ্রিকোয়েন্সি। যেতেলে ফ্রিকোয়েন্সি বঢ়িଯିବ, ফ্রিকোয়েন্সি বঢ়ুচি মানে কোন এনার্জি বঢ়িলা, কি মতে 100 টাকা দিয়া হইতলা মো পাখে 10 টাকা বঢ়িলা মু বাস চকলেট গোটে খাই পারলি। কিন্তু যেতেলে মতে কোন করা হলা না 200 টাকা দেই দিয়া হলা, জিনিস কিনিলি সেই 90 টাকারে, মো পাখে বଳି পড়িলা কেতে না 110, মু কিছু भी জিনিস খাইদেলি চকলেট খাইলি তা সହିତ অলগা भी কিছু জিনিস খাইকি আসিলি। তাহলে এই ভলিয়া যেতে অধিকা এনার্জি হবো তা পাখে বଳି পড়ুচি অধিকা এনার্জি, তাহলে তাকে স্টপ করিয়া পাই সেতে অধিকা এনার্জি দরকার। তাহলে স্টপিং পোটেনশিয়াল এইটি V01, এটি V02, এটি হলা V03। আর মনে রাখিব স্টপিং পোটেনশিয়াল ডিপেন্ডস অন ফ্রিকোয়েন্সি, স্টপিং পোটেনশিয়ালটা ফ্রিকোয়েন্সি উপরে ডিপেন্ড করছে ইন্টেন্সিটি উপরে নুহে, বুঝিলা? ইয়াকু নেকি সব লজ অফ ফটো ইলেক্ট্রিক ইফেক্ট থাই कि नो फटो इलेक्ट्रॉन्स एमिट बिलो मिनिमम फ्रिक्वेंसी जोटा को जे थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी ताडू कम हेल हबनी। काइनेटिक एनर्जी ऑफ एमिटेड इलेक्ट्रॉन डिपेंड्स ऑन फ्रिक्वेंसी नॉट इंटेंसिटी। ए जो स्टॉपिंग पोटेंशियल कहली काइनेटिक एनर्जी हैला स्टॉपिंग पोटेंशियल सहित ही सेम हबो,
स्टॉपिंग पोटेंशियल इनटू चार्ज चार्ज माने इलेक्ट्रॉन ई लिखि दे पारिबो ताले स्टॉपिंग पोटेंशियल এইভাবে তুমি কই পারিবো কি ফ্রিকোয়েন্সি কাইনেটিক এনার্জি কন্ট্রোল করছি কাইনেটিক এনার্জি স্টপিং পোটেনশিয়াল কু কন্ট্রোল করছি আর ফটো ইলেক্ট্রিক কারেন্ট ইজ প্রপোর্শনাল টু ইন্টেন্সিটি অলরেডি বুঝাই সারিছি ডাইরেক্টলি প্রপোর্শনাল বলি এমিশন ইজ ইনস্টান্টানিয়াস উইথ ইনসিডেন্ট লাইট তার মানে যেতেবেলে বি সফিসিয়েন্ট অ্যামাউন্ট অফ লাইট হবো বন্ড ব্রেক করিয়া পাই 10 এনার্জি দরকার মু যদি 9 দেবি কেবে হবনি যদি 9 বড়ে বড়ে চালিবি 9.5 হেগলা 9.7 হেগলা 9.8 হেগলা ধীরে ধীরে বড়ে বড়ে চালি যেতেলে 10 হই যিবো আরম্ভ হই যিবো প্রসেস সেইপান দা কইছে ইনস্টান্টানিয়াস এবারে শর্ট কোশ্চেন পাই দেখি দিব নেক্সট আসি গলা আইনস্টাইন ফটো ইলেক্ট্রিক ইকুয়েशन पूरा सब जिंस ऑलरेडी तुमको बुझे सारलेनी देखो हेले भलरे बुझी जीवो कोन हिची ना आमे जेतले गोटे लाइट पकोचे जदी फ्रीक्वेंसी न्यू ताल तार एनर्जी केते हो h न्यू बुझिला एटू वर्क फंक्शन अमाउंट ऑफ एनर्जी कोन होची ना वर्क फंक्शन अमाउंट ऑफ एनर्जी हमर दरकार होची रिलीज करिया पई आ बळी पडिबो केते ना देइथिले h न्यू माइनस वर्क फंक्शन जहा रहि गला सेटा बेबा तुमको कहली जेम तुमको कहली जहा बळी पडिबो तमे खर्च करिवो सिमिलरली जहा एनर्जी बळी पडुची ताकू किए खर्च करूची ना ताकू खर्च करूची इलेक्ट्रॉन केमिति ना काइनेटिक एनर्जी हिसाब रे एई इक्वेशन टाको आमे कहजे आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन आ याकू आमे डिफरेंट फॉर्म रे लिखि दे पारिया पिले h न्यू याकू मु लिखि पारिबी h न्यू नॉट इक्वल टू हाफ m v max स्क्वायर ये भी गोटे फार्मूला याकू तमे वेवलेंथ हिसाब रे लिखि पारिबो न्यू जगह रे c बाय लैम्बडा h न्यू नॉट जगह रे c बाय लैम्बडा नॉट याकू भी लिखि पारिबो इक्वल टू हाफ m v max स्क्वायर या भी हे पारिबो तमे ए भला भी कहि पारिबो पिले नेक्स्ट पेज रे आ गोटे जिंस कहि दोछि देखो एटी थिला h न्यू माइनस phi नॉट इक्वल टू हाफ m v max स्क्वायर इफ v नॉट जदी स्टॉपिंग पोटेंशियल ताले हमें कहि परिबा हाफ m v max स्क्वायर इक्वल टू e into v नॉट कोना नबे मन पकाओ पोटेंशियल चैप्टर रे पढिचो एनर्जी वर्क डन इक्वल टू v into q q जगह रे चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन ला e ताले हमें ए भला लिखि परिबा h न्यू माइनस h न्यू नॉट इक्वल टू e v नॉट याकू रीअरेंज करके हम पिले ए भला लिखि परिबा v नॉट इक्वल टू h न्यू बाय e माइनस h न्यू नॉट बाय एटा गोटे पिले y इक्वल टू mx प्लस माइनस c हिसाब रे फार्मूला पळे आसला याकू जदि तमे ग्राफ प्लॉट करबो तमे जदि स्टॉपिंग पोटेंशियल एंड फ्रीक्वेंसी देखो फ्रीक्वेंसी अछि इक्वेशन रे हला राइट साइड रे फ्रीक्वेंसी अछि आ लेफ्ट साइड रे स्टॉपिंग पोटेंशियल अछि याकू जदि ग्राफ प्लॉट करबो यारो ग्राफ टा पिले ए भला हो ये ओरिजिन दे केबे जीवनी हला एठी हमें फ्रीक्वेंसी ने गले एपटे हमें पोटेंशियल ताले नेगेटिव वैल्यू माने एठी कोन स्टॉपिंग पोटेंशियल आ एटा थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी हुए आ यारो स्लोप टा कोन दबो ना स्लोप तुम जानिचो h by e एठी होइछबो h by स्लोप ऑफ दिस ग्राफ हला h by ए ग्राफ देखि दिबो ग्राफ रो क्वेश्चन भी भला करैछि एमसीक्यू क्वेश्चन भी भला दैछि कि द ग्राफ बिटवीन stopping potential and frequency is a straight line but not passing through origin MCQ question एबे जाय कि देखो सब क्लियर हे जिवो देन एतरे नेक्स्ट पार्ट हमर पळा आछला डुअल नेचर कोन ना डी ब्रोगली कहले लाइट टा गोटे हला वेव रो जदी पार्टिकल नेचर अछि ताले पार्टिकल रो भी वेव नेचर अछि हमें ऑलरेडी जानिचे कि E इक्वल टू हमें जानिचे mc स्क्वायर पुनी हमें जानिचे E इक्वल टू h न्यू ताले पिले हमें इक्वल कर दबे रेनी mc स्क्वायर इक्वल टू कोन कहबा h न्यू न्यू जगह रे मु लिखि परबी c बाय लैम्बडा एबे देखिलो मु जदी एटू c कैंसिल कर देबे एटू गोटे c कैंसिल कर देली ताले mc इक्वल टू h बाय लैम्बडा और लैम्बडा इक्वल टू h बाय मास इनटू वेलोसिटी जोटा हमें कहि परबा लैम्बडा इक्वल टू h बाय p मोमेंटम हे गला जदी हम कहबो सर गोटे पार्टिकल मास हला m वेलोसिटी हला v ताले हमें कोन करि परबा ना हमें ई भडा लिखि परबा लैम्बडा इक्वल टू h बाय mv बुझियला पिले हमें पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी तार रिलेशन जानिचे काइनेटिक एनर्जी हला p स्क्वायर बाय 2m काइनेटिक एनर्जी और p हला हमर एठी मोमेंटम एठू हमें काइनेटिक एनर्जी के इन टर्म्स ऑफ मोमेंटम रे हमें लिखि दे परिबा कोन हबो ना p इक्वल टू 2m इनटू काइनेटिक एनर्जी रो स्क्वायर रूट एठी k लिखि दोछि बुझिया पई ताहाले हमर फार्मूला देखिले कोन हला ए जो फार्मूला हम पाइथिले याकू रीअरेंज करी ए भडा लिखि परिबा लैम्बडा इक्वल टू h बाय p थिला p जगह रे कोन स्क्वायर रूट ऑफ 2m इनटू काइनेटिक एनर्जी ए भी गोटे फार्मूला हे गला एबे तो तुमको कहली काइनेटिक एनर्जी और स्टॉपिंग पोटेंशियल भीतर रिलेशन कोन ना काइनेटिक एनर्जी और स्टॉपिंग पोटेंशियल भीतर रिलेशन हला काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू एठी लिखि दोछि एबे टिके आगुर कहली कि काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू q इनटू v तुम एठी लिखि के आ गोटे फार्मूला कर दे परिबो जोटा हला h बाय 2m q इनटू v रो स्क्वायर रूट ये भी गोटे फार्मूला हे गला So these are different forms of de Broglie wavelength. एठी हमें इलेक्ट्रॉन नो कैलकुलेट करिया पिले
एबे जेमति आमे कहले गोटे इलेक्ट्रॉन टे जदी v वेलोसिटी रे मूव करूची गोटे पोटेंशियल डिफरेंस v कैपिटल v हला पोटेंशियल ताले कोन हो एबे हम पढिले लैम्बडा इक्वल टू h बाय 2m into kinetic energy square root which is equal to h by आमे कहूचे h divided by 2m चार्ज और पोटेंशियल स्क्वायर रूट पिले h हला प्लैंक्स कांस्टेंट ऑलरेडी जानिचो 6.67 10 34 मास ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी जानिचो q इक्वल टू कोन चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन मैग्नीट्यूड ऑलरेडी जानिचो सब वैल्यू जतले पुट कर दबो वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन केते मिलिबो ना 150 by v रो स्क्वायर रूट व्हिच इज इक्वल टू तुम लिखि पारिबो 12.27 और नियरली इक्वल टू 3 लिखि पारिबो एंगस्ट्रॉम डिवाइडेड v रो स्क्वायर रूट एठी यूनिट हो पिले एंगस्ट्रॉम एंगस्ट्रॉम केते 10 टू द पावर माइनस 10 मीटर 100% एगुडा एमसीक्यू क्वेश्चन आउ न्यूमेरिकल पा इंपोर्टेंट सब जिंस पिले करिछि एठी चैप्टर हमर सरी गला एदिरे कोन सब इंपोर्टेंट फार्मूला रहला देखो डी ब्रोगली रहला काइनेटिक एनर्जी वाला फार्मूला रहला जोटा हम फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन कहूचे स्टॉपिंग पोटेंशियल रे इक्वेशन ए हिसाब रे सब रहला भलो भाबरे करिवो सब इंपोर्टेंट हाइलाइट लाइट डुअल नेचर पढिले इलेक्ट्रॉन अछि फोटो इलेक्ट्रिक करंट पिले सब जिंस रो इंपोर्टेंट ऑलरेडी तुमको देई देछि ताको प्रिपेयर करो एमसीक्यू बिल्कुल भी छाड़नी मार्क फेचिंग हला पिले एमसीक्यू 20 टा एमसीक्यू रू 20 ठीक करके आसीबार अछि हमर कोन क्वेश्चन पढा आसीबो देखो फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट आसी पारे 2 मार्क 3 मार्क सब आसी पारे आइंस्टाइन फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन एक्सपेरिमेंटल स्टडी माने से ग्राफ गुडा पचारि पारे डेफिनेशन पचारि पारे मैटर वेव तार वेवलेंथ न्यूमेरिकल ऑलरेडी न्यूमेरिकल सीरीज अछि डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे लिंक दे देछि चैप्टर वाइज न्यूमेरिकल करछि चैप्टर वाइज एमसीक्यू चैप्टर वाइज 2 मार्क 3 मार्क सब क्वेश्चन पिले तम मन पई नै कि आछि सब प्रिपेयर करछि जेमति तुमको अधिका एफर्ट देबा को पड़िबनी तमे डायरेक्ट तम टाइम यूटिलाइज करियो पढिबारे आ तुमको आंसर खोजिबा को पड़िबनी किछि नै डायरेक्ट पढिबो एग्जाम रे जाकि लेखि के आसीबो देन एटी डेरिवेशन देछि डिराइव करबा एसोसिएट इलेक्ट्रॉन एबे जोटा करले हमें पिले ए दिटा मिसे कि बेले बेले लॉन्ग क्वेश्चन पकई दिए कि फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट कोन तार लॉज गुडा कोन आइंस्टाइन फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन ता से ग्राफ ऐड करी लॉन्ग क्वेश्चन पकई दिए सब जिंस ऑलरेडी देछि भला भाबरे प्रिपेयर करो जदी वीडियो भल लागला वीडियो को लाइक करो संग मान को शेयर करो आ चैनल को सब्सक्राइब कर रखिथाओ पुनी देखा हो पिले हमर नेक्स्ट वीडियो रे या परे तुम मन पई सेमीकंडक्टर नै कि आसीबी ए भला 30 मिनिट भीतर ताकू भी सारबी आ सेही चैप्टर हमर कंप्लीट कर रखिबा प्रिपरेशन को भला चलची मते कमेंट सेक्शन में जणाओ व्हाट्सएप नंबर भी पिले अछि मते जदी किछि डाउट होची किछि प्रॉब्लम अछि व्हाट्सएप रे मेसेज करो जो माने मेसेज करछथि ताको मु रिप्लाई करूची आ कमेंट सेक्शन समस्त को रिप्लाई करिया पिले पॉसिबल होउनी जेति कि मु पारुची समस्त को रिप्लाई करूची भला बार प्रिपरेशन जारी रखो आ फिजिक्स एग्जाम को बेस्ट करके आस थैंक यू।